होटल में गए तो उसमें एक ही कमरा था। तो समझ गया कि ये मेरा उपहास कर रहा है। बोले कब का जन्म है आपका, कब से दुनिया देख रहे हैं आप? एक समय था कि मैं अंग्रेजी ही बोलता था, अंग्रेजी ही लिखता था, हिंदी पढ़ा ही नहीं आता। सन 86 में आंदोलन हुआ, अंग्रेजी छोड़ो। उस दिन मैं कसम खा लिया आज के बाद मैं अंग्रेजी पढ़ूंगा, सुनूंगा, मैं लिखूंगा, हिंदी लिखने